नमस्कार दोस्तों, आर भारत समाचार में आपका स्वागत है। पलसाना के ताती थैया विस्तार के हद में आए सोनी पार्क, यहाँ पे कुछ जगह ऐसी है जो बारिश के पानी लग जाने से काफ़ी आम जनता को परेशानी हो रही है। आपको बता दें कि पिछले 48-60 घंटे से बारिश हो रही है, जो कि बारिश की वजह से गटर लाइन भी ओवरफ्लो होकर पानी सड़क पे जाम हो जाता है। सड़क पे जाम होने की वजह से आम पब्लिक को ड्यूटी जाने आने में काफ़ी परेशानी झेलनी पड़ती है। सूरत से राजेश सिंह राजपूत की खास रिपोर्ट। जय हिंद, जय भारत।